आज दे दूँगा चलेगा। रुक रे, SSD खोल, इसके नीचे भी स्क्रू है। भाई वीडियो खराब कर दिए। यार विंडोज 10 का पेन ड्राइव दो ना, जिसमें विंडोज 11 का वो रहता है। पैच वो तो है, वो सॉफ्टवेयर वाले पेन ड्राइव में वो अलग से। तो लाओ ना, मार दो ना सीधा सॉफ्टवेयर का पेन ड्राइव लगा के मेरा। कॉपी करके लेके चले जाओ, नहीं तो पेन विंडोज़ का पेन ड्राइव ला के आप तुम। वो इसमें नहीं है मेरा, जैसे कि विंडोज़ है ना, तो अपना अलग से कॉपी करके सॉफ्टवेयर वाले में पड़ा है, उससे हम लोग मार सकते हैं ना। दो पैसे ले लो ना। नहीं भाई, अपने पास क्यों छोड़ रहे हैं, बजा मारना मत। यार वो बोला इधर है। गाली भी आता होगा। हटा देंगे म्यूट करके ना, सब कुछ हटा देंगे, इरेज कर देंगे, क्या मुश्किल है। तो हम भी गाली देंगे। कोई मुश्किल नहीं है। अपने भाई का फेस तो डालो। केस आ गया है अपने भाई का शुरू में। मजा लेते हैं बाबा। उड़े लगी वीडियो को ना, तो कहा मेरा भी डाल देना। दे भाई। के बाबा बताया, देखा प्रेम से मोहब्बत से निकालो, नहीं टूट जाएगा। कितना ज़्यादा है कितना ज़्यादा लगाया जाता है। पूरा मिट, पूरा पोछ। ये वाइट वाला छोड़ के ना सब पोछना, हिटसिंग का वाइट वाला मत पोछना, बस कापूस से पोछना दोस्तों। वो अरे वो कापूस रे भाई, उससे नहीं। जो वाइट वाले है ना, कुछ भी मत हाथ लगाना, बाकी से पेस्ट सब पोछ दे। रुस्तम करो। वीडियो बाद में फैन खोलने की जरूरत ही नहीं थी भाया, मैं कल बिना फैन खोले ही बैठाया था।
दे इधर छोड़ भाई वीडियो बंद कर तेरा हो गए उसके लिए चल पड़ा
तयार असतो.